पापा, टेंट हिल क्यों रहा है? शायद कोई छोटा मॉन्स्टर है। अरे नहीं, वो सिर्फ हवा है। अरे ये तो बेबी कैट है। बेचारा बारिश में फंस गया। अरे मेरी टोपी! थैंक यू छोटी शैतान। अब ये हमारी कैंपिंग फ्रेंड है। अच्छे दिल वालों को हर जगह नए दोस्त मिल जाते हैं। क्या आप भी कैंपिंग पर जाओगे? लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।